गाड़ी आई है एस क्लास अपने पास। गाड़ी में जो कंप्लेन थी, गाड़ी में ब्रेक मारते तो एक साउंड आ रही थी, तो हम इसने चेक करा तो जो इसके डिस्पैड थे, ये डिस्पैड बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, जिसकी वजह से गाड़ी के ब्रेक में आवाज़ आ रही थी। और ये रहे इसके जेनमैन मर्सिडीज़ के ब्रेक पैड, जेनमैन ब्रेक पैड, ये हम रिप्लेस करेंगे। और ये इसका सेंसर है ब्रेक पैड का, ये भी रिप्लेस करेंगे। और ये गाड़ी की हमने जो बाकी रूटर प्लेट खोल रखी है वो इसकी टर्निंग के लिए गई हुई है, टर्निंग होके आएंगी तब आपको दिखाएंगे।